Hello everyone, and I welcome you all to the prep board. So my dear students, today we are making this particular video in order to talk about the important current affairs which have happened in October 2022. And this video will be very very helpful to the students who are giving CAT, CLAT or IPMET examination. So please this video ko last tak dekhiyega. We have to cover very very important questions in the video. So aiye hum video ko start karte hain. And before starting this video, I want to make an announcement ki the prep board team has prepared a 100 MCQ question bank for the most important current affairs of 2022. October 2022 के जो बहुत important current affairs हैं, तो उनका हमने एक 100 questions का MCQ का question bank बनाया है. तो if you want to study from that question bank, then you can comment interested in the comment section and subscribe to the prep board channel. To get the access of this free question bank of October 2022 current affairs. So आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं विद अवर फर्स्ट क्वेश्चन. सो पेंगासियस इकारिया विच वॉज रिसेंटली डिस्कवर्ड इन कावेरी रिवर बिलोंग टू विच स्पीसीज. सो अ न्यू काइंड ऑफ स्पीसीज वॉज डिस्कवर्ड इन कावेरी रिवर हुज नेम वॉज पेंगासियस इकारिया. सो वॉट वॉज दैट पर्टिकुलर स्पीसीज? वॉज अ टर्टल? Was it a catfish, frog, or snake? So the correct option for this question is catfish. So you can note this answer. It was discovered recently. Let's move to the next question. Which state won the first prize for the best adventure tourism destination all around development of tourism? So this is again a good question. कि कौन सी स्टेट ने बेस्ट एडवेंचर टूरिज्म डेस्टिनेशन का अवार्ड जीता है? ऑप्शंस है केरला, गोवा, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश. सो द करेक्ट ऑप्शन फॉर दिस इज उत्तराखंड. यू कैन नोट दिस आंसर. नेक्स्ट क्वेश्चन. एज पर यूजीसी गाइडलाइंस व्हाट इज द परसेंटेज लिमिट ऑफ सीट्स फॉर फॉरेन स्टूडेंट्स इन हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन? इंडिया में हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में एडमिशन लेने के लिए फॉरन स्टूडेंट्स की क्या परसेंटेज लिमिट है? ऑप्शन है 25, 30, 45 और 50. So the correct option for this question is 25. You can note this answer. Which state won the first prize under the large states category under Swachh Sarvekshan Grameen 2022? So Swachh Sarvekshan Grameen में कौन सी स्टेट ने फर्स्ट प्राइज वन किया है? We have options of Tamil Nadu, Telangana, Maharashtra और Karnataka. So the correct option for this question is Telangana. You can note this answer. Which country has scrapped the proposal to cut tax for the wealthy? Which company, कौन सी कंट्री ने स्क्रैप कर दिया है प्रपोजल टू कट टैक्स फॉर वेल्दी? भैया जो वेल्दी है उसके ऊपर एक प्रपोजल आया था कि उनके टैक्स को थोड़ा कम कर दिया जाए, बट कंट्री ने उसको स्क्रैप कर दिया है. तो वो कौन सी कंट्री है? ऑप्शन है यूएसए, यूके, फ्रांस और इटली. सो द करेक्ट ऑप्शन फॉर दिस क्वेश्चन इज यूके. यू कैन नोट दिस आंसर. Who is the first Indian cricketer captain to score 500 T20 international runs in calendar year? So, कौन सा ऐसा इंडियन क्रिकेट का कैप्टन है जिसने 500 T20 इंटरनेशनल रन्स को बनाया है? और ये बहुत ही रिसेंट न्यूज है गाइज. दिस इज अ वेरी वेरी गुड करेंट अफेयर्स ऑफ दिस पर्टिकुलर मंथ. ऑप्शंस हैं धोनी, विराट कोहली, रोहित शर्मा और शिखर धवन. सो करेंटली कैप्टन है हमारे रोहित शर्मा. सो उन्होंने ये पर्टिकुलर रिकॉर्ड बनाया है. सो वी कैन नोट दिस आंसर. So guys, let's move to the next question. Who is the recipient of the Shastra Ramanujan Prize for 2022? Again, बहुत important question है. Shastra Ramanujan Prize जो है ये कौन से person ने जीता है? Options है के सिवन, सतीश रेड्डी, यूनक्विंग तांग और टेसी थॉमस. So the correct option for this is यूनक्विंग तांग. So you can note this answer. Stay tuned with us till the end. Very very important questions are coming, students. As of 2022, what is the estimated insurance penetration in India? So again, ये government ने एक information report जारी किया है कि estimated insurance penetration कितना है इंडिया में? 1%, 3%, 7% और 11%. So the correct option for this question is 3%. So guys, हम देख भी सकते हैं कि insurance penetration इंडिया में अभी बहुत ही ज़्यादा कम है. So इसीलिए ये बहुत ही important question भी बन जाता है current affairs का for all the streams, CAT, CLAT, IPMET. आप कोई सा भी entrance दे रहे हैं इसके लिए बहुत ही अच्छा है ये. So let's move to the next question.
वॉट इज अ विलियमसन पिंक स्टार विच वॉज सीन इन द न्यूज रिसेंटली. सो आई थिंक आपको इसके बारे में आपने न्यूज में भी देखा होगा. वेरी वेरी हॉट टॉपिक था आजकल ये. विलियमसन पिंक स्टार जो है वो क्या चीज है? इज इट अ एस्ट्रॉयड, गैलेक्सी, डायमंड और ओशन? सो द करेक्ट ऑप्शन फॉर दिस क्वेश्चन इज डायमंड. इट इज एक्चुअली अ डायमंड. सो इसको नोट कर सकते हैं एंड लेट्स मूव फॉरवर्ड. ड्रुज़बा ऑयल पाइपलाइन विच वॉज सीन इन द न्यूज डिलीवर्स ऑयल फ्रॉम विच कंट्री? सो अराउंड 14th और 15th ऑफ अक्टूबर के आसपास ये न्यूज में था, ड्रुज़बा ऑयल पाइपलाइन. सो ये कौन सी कंट्री से कनेक्शन करती है, कहाँ से इसका ओरिजिनेशन होता है? ऑप्शन है यूक्रेन, रशिया, मलेशिया और यूएसए. सो द करेक्ट ऑप्शन फॉर दिस क्वेश्चन इज रशिया. यू कैन नोट दिस आंसर. लेट्स मूव फॉरवर्ड. द टर्म स्टेडफास्ट नून इज रिलेटेड टू विच इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन? जो टर्म स्टेडफास्ट नून है ये कौन सी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से रिलेट करता है? यूनाइटेड नेशंस, नाटो, एससीओ और वर्ल्ड बैंक? सो द करेक्ट ऑप्शन फॉर दिस क्वेश्चन इज नाटो. यू कैन नोट दिस आंसर. लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. सो गाइज अगेन ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि जो हमारा इसरो है उसमें जो NGLV है, तो NGLV में जो NG है वो किस चीज को बिलोंग करता है? वेदर इट इज नेक्स्ट जनरेशन, नेक्सस, गामा, नेसेसरी गाइडलाइंस और न्यू जनरेशन? सो द करेक्ट ऑप्शन फॉर दिस क्वेश्चन इज नेक्स्ट जनरेशन. वेरी वेरी गुड क्वेश्चन, बिकॉज इसरो से रिलेटेड क्वेश्चन हम एग्जाम में एक्सपेक्ट कर सकते हैं. गुड क्वेश्चन एंड आंसर इज नेक्स्ट जनरेशन. लेट्स मूव फॉरवर्ड. Which country is the host of 2020 AFC Asian Cup? So AFC Asian Cup में कौन सी कंट्री होस्ट रहेगी 2023 में? ऑप्शंस हैं यूक्रेन, साइरिया, ईरान और कतर. सो विच कंट्री विल होस्ट? सो द करेक्ट ऑप्शन फॉर दिस क्वेश्चन इज कतर. यू कैन नोट दिस करेक्ट आंसर एंड लेट्स मूव फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. Who has been selected as the 36th president of BCCI taking over Sourav Ganguly? So after Sourav Ganguly, which particular person has been selected as 36th president of BCCI? Again, this is a very very recent news and we can say very very famous news also. Options are Rahul Dravid, Roger Binney, Vinod Kambli or VVS Lakshman. So the correct option for this is Roger Binney. You can note this answer. And our last but not the least question, who has been elected as the first non-Gandhi president of Indian National Congress? Guys, please mark this question as benchmark. Very, very good question. और ये actually history का part भी है, क्योंकि Indian National Congress में कभी भी कोई particular जो president है वो non-Congress का नहीं बना था. After 24 years के बाद में बना है. Options है हमारे पास में मल्लिकार्जुन खागरे, शशि थरूर, पी चिदम्बरम और अशोक गहलोत. सो द करेक्ट ऑप्शन फॉर दिस क्वेश्चन इज मल्लिकार्जुन खागरे. वेरी वेरी गुड क्वेश्चन स्टूडेंट टू रिमेम्बर. सो यू कैन नोट दिस क्वेश्चन. अगेन बिफोर एंडिंग दिस वीडियो आई वुड लाइक कि अगर आपको हमारा आज का वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक दिस वीडियो एंड शेयर दिस वीडियो टू योर अदर फ्रेंड्स हु आर गिविंग कैट, क्लैट, आईपीमेट और एनी अदर एग्जामिनेशन, सो दैट दे कैन टेक बेनिफिट ऑल्सो. And if you wish to contact us, then you can contact us on the below numbers. We provide coaching online and offline for MBA, Law and BBA entrance examination. These are our numbers with the help of which you can contact us and join our online batches. So stay tuned to us to all our new videos to get maximum benefit. All the best to all the students. Thank you very much. Have a good day. Bye bye.